Welcome to all of you in my maths class. In my last lecture, I explained you what are the complex numbers and different properties of the complex numbers, and one more, that is the modulus of the complex number, was taught in my last lecture. And today I'm going to tell you about the argument of the complex number, which is also known as the amplitude of the complex number. Amplitude or argument of the complex number. And secondly, what is the polar form of a complex number? In my last lecture, I told you what is the Cartesian form, and today I will explain you what is the polar form of the complex number. So first of all, let us understand what is the argument of the complex number. Argument of the complex number is the angle between the positive direction of real axis. Actually, students, this is your real axis, and there are two sides, two directions of this real axis. This direction towards right is the positive direction of real axis, and if we move towards the left side, it is the negative direction of the real axis. So the angle between the positive direction of real axis means this, and this is the modulus. Suppose this is your point P. And then the distance between, in last lecture I taught you that the distance between the origin and this complex number, this distance is known as the modulus of z. And the angle between the positive direction of x-axis and this modulus taken in the anti-clockwise direction is known as argument or the amplitude of the complex number. Likewise, this is the case when the complex number lies in the first quadrant. If it lies in the second quadrant, then it is this, because angle between the positive direction of x-axis and the this modulus, and the angle is taken in the anti-clockwise direction, this is your modulus. Here, when the point means your complex number lies in the third quadrant, in that case the angle between the positive direction of x-axis and this modulus, this is the modulus, and the angle is taken again in the anti-clockwise direction. Here also this, then this is known as your amplitude. Okay, but here you can see, here it is theta, here it is in second quadrant, it is again this and this, this total is this, but it becoming, when it is in third and fourth quadrant, it is becoming very very lengthy angle, means the reflex angles you are getting. So just to get the uniformity, to get a smaller angle instead of getting the reflex angle, so one method is used, and that is to get the principal argument. That is principal argument. Now, what is this principal argument? What is this principal argument? Principal argument is actually in this third or in these two cases, it is taken here if the angle is taken in this direction. Here it is theta is this. Theta is this in third and fourth case. If it is taken in this way, this, because you are taking, you know, when you are taking it in the clockwise direction, then its value will be negative, because we know if angle is measured in the clockwise direction, it is positive. But when the angle is measured in the clockwise direction, in anti-clockwise direction, it is positive. In the clockwise direction, it is negative. So it will be negative. Here also, it will be negative. Theta will be, here this is the theta. Now it will be negative. And students, so principal argument is the unique value of theta which lies between minus pi to pi. Okay. So, yaad rakhna hai ki argument of the complex number is the angle between the
positive direction of x-axis and the modulus. And what is the principal argument? Principal argument is the value of the theta which lies between minus pi to pi. माइनस पाई से पाई के बीच में प्रिंसिपल वैल्यू लाई करती है, ठीक है? आप हमें निकालते कैसे फाइंड आउट करना है? सपोज योर जेड लाइज इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट, ओके? तो यहाँ पर ये एंगल आपका थीटा, बिकॉज एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है थीटा, मैंने इसको अल्फा लिया, तो अल्फा और थीटा हो गए सेम. तो आपका ये कॉम्प्लेक्स नंबर है ए प्लस आयोटा बी, मीन्स अलॉन्ग एक्स एक्सिस इट इज ए, अलॉन्ग वाई एक्सिस इट इज बी. तो tan अल्फा आपका परपेंडिकुलर अपॉन बेस, tan अल्फा इज इक्वल टू बी अपॉन बी. एंड इन दिस केस यू कैन सी अल्फा एंड थीटा आर सेम, देयरफॉर आर्ग्यूमेंट कितना आया इस केस में? आर्ग्यूमेंट इज इक्वल टू थीटा, इज इक्वल टू थीटा इज इक्वल टू अल्फा आ गया, ठीक है जी? थीटा इज इक्वल टू अल्फा. सेकंड, अगर क्वाड्रेंट में योर कॉम्प्लेक्स नंबर लाइज ए माइनस आयोटा बी है, सपोज कर लीजिए ए एंड बी आर पॉजिटिव, ए भी पॉजिटिव है बी भी पॉजिटिव है, ठीक है? एंड बी दिस लाइज इन द सेकेंड क्वाड्रेंट, तो टैन अल्फा, अगर मैं मुझे निकालना तो थीटा है, आर्ग्यूमेंट निकालना है, लेकिन अभी एक्यूट एंगल जो है वो ये है अल्फा, ठीक है? तो मैंने इसको टैन अल्फा निकाला परपेंडिकुलर अपॉन बेस बी अपॉन ए, लेकिन मुझे तो निकालना थीटा है, दिस इज माय आर्ग्यूमेंट. तो थीटा क्या हो गया? ये पूरा 180 में से, यानी पाई में से आप अल्फा माइनस कर दीजिए, पाई माइनस अल्फा विल बी योर आर्ग्यूमेंट, ओके? या प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट कह लीजिए, क्योंकि थीटा जो है वो माइनस पाई से पाई के बीच में लाई कर रहा है. तो अभी यहाँ पर, यहाँ से लेके यहाँ तक हम आए, यहाँ से इस डायरेक्शन में ऐसे आए, तो ये आपका प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट ही है, क्योंकि जीरो से पाई के बीच में लाई कर रहे थे, पाई से बाहर नहीं गया अभी. अभी आप थर्ड क्वाड्रेंट में आ जाइए, थर्ड क्वाड्रेंट में, क्योंकि माइनस पाई से बोला पाई, तो अब मैं रिफ्लेक्स एंगल ऐसे बनाने की बजाय यहाँ से ये मैंने थीटा बनाया, ताकि वो इसी रेंज में रहे, माइनस पाई टू पाई. तो आपका जो आर्ग्यूमेंट है थीटा, वो क्योंकि इसकी अभी आपको बताया था कि अगर क्लॉकवाइज आएंगे तो पॉजिटिव, सॉरी एंटी क्लॉकवाइज आएंगे तो पॉजिटिव, और क्लॉकवाइज आएंगे तो नेगेटिव. ये क्लॉकवाइज आ रहा है तो थीटा इज इक्वल टू नेगेटिव, ये नेगेटिव वैल्यू आएगी थीटा की. चलिए अभी तो हम एक्यूट एंगल हमारा अल्फा है, ठीक है? और ये माइनस ए माइनस बी, ए एंड बी आर पॉजिटिव, लेंथ से ये पॉजिटिव है ए एंड बी. तो टेन अल्फा क्या हो गया? बी अपॉन ए. आर्ग्यूमेंट कितना आया इसका? टोटल ये कितना है? पाई. पाई में से आप माइनस कितना कर देंगे? अल्फा. तो आपके पास ये रह जाएगा पाई माइनस अल्फा, बट इट मस्ट बी नेगेटिव, क्योंकि आप क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रहे हैं. तो आर्ग्यूमेंट हो गया माइनस ऑफ पाई माइनस अल्फा. नाउ यू कम टू फोर्थ क्वाड्रेंट. इफ योर कॉम्प्लेक्स नंबर इज हियर, इट लाइज इन द फोर्थ क्वाड्रेंट, जेड इज इक्वल टू ए माइनस आयोटा बी. इन दिस केस हियर अगेन यू आर टेकिंग दिस आर्ग्यूमेंट इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ऑब्वियसली इट वुड बी नेगेटिव. तो अभी फिर दोबारा ये अल्फा हमने इसको लिया जो पॉजिटिव वाला है, तो tan अल्फा इज इक्वल टू परपेंडिकुलर अपॉन बेस. अभी इस केस में अल्फा और थीटा सेम है. अल्फा में हम कोई भी साइन नहीं देखते कि अल्फा का पॉजिटिव साइन है या नेगेटिव साइन है, हम सिर्फ थीटा के लिए साइन देखेंगे, और थीटा के लिए जो आपका साइन है वो है नेगेटिव, क्योंकि आपका ये किस डायरेक्शन में मेजर हो रहा है? आपका ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मेजर हो रहा है. तो थीटा इज इक्वल टू माइनस अल्फा आया. इन दिस वे योर थीटा मीन्स योर आर्ग्यूमेंट. थीटा क्या है? आपका आर्ग्यूमेंट जो है इट लाइज बिटवीन माइनस पाई टू पाई. यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी ये माइनस डायरेक्शन में, इधर भी माइनस डायरेक्शन में, और इन दोनों में पॉजिटिव डायरेक्शन में है. हाँ जी स्टूडेंट्स, अभी आपको देख के लगा ये तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, पता नहीं क्या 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 हो गया इसमें, मैडम ने कितना कुछ क्या करा दिया. बट इट्स गोइंग टू बी वेरी इजी. बस वो समझाया था कि वट एवर आई एम गोइंग टू राइट हियर नाउ हाउ इट हैज कम, ठीक है? अल्टीमेटली आपको याद करना है कि आर्ग्यूमेंट जो है प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट, आई एम टेलिंग अबाउट द प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट. दिस प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट हाउ इट, वट एवर आई एम राइटिंग हाउ इट हैज कम, दैट आई हैव एक्सप्लेन्ड इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट. इफ योर कॉम्प्लेक्स नंबर लाइज, देन दिस इज योर प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट, दिस इज योर प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट, दैट वुड बी इक्वल टू अल्फा. इन द सेकेंड क्वाड्रेंट थीटा इज इक्वल टू पाई माइनस अल्फा.
in the third quadrant theta is equal to pi minus alpha, but because it is taken in the clockwise direction, so it will be minus of pi minus alpha, and here it will be theta is equal to minus alpha. But it is going to be super easy, but you have to learn all these formulae. यहाँ याद करना है अल्फा और यहाँ पाई माइनस अल्फा, जो भी ऊपर है वही नीचे लिख दो, बट टेक द नेगेटिव साइन. अल्फा है तो माइनस अल्फा लिख दो, पाई माइनस अल्फा है तो यहाँ पर माइनस ऑफ पाई माइनस अल्फा. इट इज गोइंग टू बी वेरी वेरी इजी. ठीक है, अब इसके बाद करेंगे हम पोलर फॉर्म. हाँ जी स्टूडेंट्स, ये तो तब हो गया इफ पोलर फॉर्म से पहले एक और चीज समझा रही हूँ. ये तो तब हो गया आपका व्हेन योर कॉम्प्लेक्स नंबर लाइज इधर इन फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ क्वाड्रेंट, बट इफ इट लाइज ऑन पॉजिटिव रियल एक्सिस और नेगेटिव रियल एक्सिस, इफ द पॉइंट इज हियर ऑन द पॉजिटिव इमेजिनरी एक्सिस और नेगेटिव इमेजिनरी एक्सिस, इन दैट केस व्हाट वुड बी द आर्ग्यूमेंट. देखो बेटा, इफ इट इज हियर देन थीटा विल बी जीरो, इफ इट वुड बी हियर देन थीटा विल बी पाई बाय टू. If it would be here, theta would be pi, and if here it would be, then it will be minus pi by 2. You can note down that principal argument. If the complex number lies in the different quadrant, will be this, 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 and this is. You can take it as very very important points. And if it lies, the complex number lies on the axis, on different axis, then what would be the value of the principal argument? Value of your principal argument on different axis. Okay. Hanji students, now come to this polar form of the complex number. How means what is this form? Actually, if we write any complex number in terms of its principal argument, then it is known as the polar form. Okay, either in the principal form or in the principal argument form or in the argument form. But for here, we will study only about when the complex number is written in the form of, in terms of its principal argument. Let us try to understand how. Suppose there is a complex number 2 plus 3 iota. It is a Cartesian form. It is a Cartesian form of the complex number. ठीक है, but if it is written in the terms of its argument, then it is known as the principal form. Let us try to understand how it is. Suppose there is a Cartesian form of the complex number is z is equal to a plus iota b. And r is the modulus of the z, means the distance of this complex number from the origin, that is r means modulus of z. And here it is a and b, so I have written it a and b, and we know that in the first quadrant principal argument is equal to alpha, so theta is equal to alpha. Either I write alpha or theta, it doesn't matter. So sine theta, if I take, if I even don't write it, then also it is okay. Sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse, so b upon r. Cos theta is base upon hypotenuse, so it is a upon r. This implies b is equal to r sine theta, and this implies a is equal to r cos theta. And if I put the value of this a and b from here, this is r cos theta plus iota r sine theta. So what is common, students? What is common here? So z is equal to, if it is a plus iota b, then it is a Cartesian form. But if I take r common from here, then it would be cos theta plus iota sin theta. Okay? This is the polar form of the complex number. This is the polar form. Where? Polar form of complex number. Okay? Where r kya hai? Modulus of z. And theta kya hai? Principal argument. Principal argument I have already explained to you. Okay. So whenever we have to find out polar form of a complex number, actually we need to find out the modulus. Hame modulus bhi chahiye uska. Modulus bhi chahiye. Aur argument bhi chahiye. Only then we would be able to find out the polar.
Okay, students, now I'm going to start your exercise 5.2. And from question number 1, I am starting it. Though in your exercise, it means NCERT book, it is given to find out only argument, but we will find out up to polar form. ठीक है, इस ये कौन सी फॉर्म है? कार्टेशियन फॉर्म. दिस इज द कार्टेशियन फॉर्म एंड वी विल कन्वर्ट इट इनटू द पोलर फॉर्म. ओके, लेट अस स्टार्ट. देखिए, इसमें व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ए? माइनस वन, बी इज माइनस रूट थ्री. सो हियर फर्स्ट ऑफ ऑल आर दैट इज स्क्वायर रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर दैट इज माइनस वन स्क्वायर प्लस माइनस रूट थ्री स्क्वायर that is equal to 1 plus 3 that is equal to your 2. So r is equal to 2. After this we need to find out alpha. Alpha मैंने बताया था उसमें a और b आप positive रखेंगे, चाहे वो negative है, लेकिन आपने a और b को positive ही रखना है. तो tan alpha is equal to positive value. तो हम positive show करने के लिए कहीं भूल ना जाए, हम हमेशा इसको मॉडुलस में रखेंगे. सो बी अपॉन ए, अगर ये माइनस में भी है तो अपने आप पॉजिटिव ही आ जाएगा. सो टेन एल्फा इज इक्वल टू रूट थ्री. तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सी वैल्यू पर रूट थ्री आता है एंगल एल्फा. आपको पता है दैट इज 60 डिग्री. दैट इज योर 60 मीन्स 60 का मतलब होता है पाई बाय थ्री. 60 मीन्स पाई बाय थ्री. अब इसके बाद Z lies in which quadrant? That will decide the value of the argument. Alpha is not the argument. मैंने बताया था वो acute angle आएगा 0 से 90 degree के बीच में, ठीक है? But Z lies here. Z lies in which quadrant? अब इसको समझाती हूँ बेटा. ये देखो, आपका ये minus, ये होता है real part, यानी x axis, और ये minus b, ये आपका imaginary. दोनों ही नेगेटिव. आपका x भी नेगेटिव है, x नेगेटिव ये है, y भी आपका नेगेटिव है, ये है. अब आपका x और y दोनों नेगेटिव किस केस में होते हैं? आपके थर्ड क्वाड्रेंट में होते हैं. क्या होते हैं? थर्ड क्वाड्रेंट में. और आपको मैंने प्रिंसिपल वैल्यू पहले ही समझा दिया था, इधर थीटा इज इक्वल टू अल्फा है, इधर थीटा इज इक्वल टू पाई माइनस अल्फा है, और इधर इन्हीं का नेगेटिव है. तो थीटा इज इक्वल टू माइनस ऑफ पाई माइनस अल्फा, और इधर है माइनस ऑफ अल्फा, ठीक है? तो अभी एक्स भी नेगेटिव है, वाई भी नेगेटिव है, एक्स भी नेगेटिव, वाई भी नेगेटिव. सो वी आर इन द थर्ड क्वाड्रेंट. इन द थर्ड क्वाड्रेंट इट इज पाई माइनस अल्फा का नेगेटिव, ठीक है? तो हाउ टू डू इट नाउ? जेड लाइज इन थर्ड क्वाड्रेंट. इन थर्ड क्वाड्रेंट देयरफॉर प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट दैट इज इक्वल टू थीटा that is minus of pi minus alpha. So this is minus pi minus alpha is your pi by 3. That is pi by 3. So that is, if you simplify it, minus 2 pi by 3. This is your principal argument means theta. Now, you have calculated r. This is the modulus. And you have calculated the principal argument. Now only one step is left, that is your polar form of Z. Polar form of Z is equal to, we know, R cos theta plus iota sin theta. Here in this case, theta is the principal argument. Value of R is 2 and value of theta is minus 2 pi by 3. So it is your polar form of the complex number. यानी कि यही जो form है, same ये Cartesian form है, उसी का ये polar form है. Okay students, let us turn to question number 3. That is, Z is equal to 1 minus iota, A is your plus 1, B is your minus 1. So A square plus B square. देखो बेटा, इसमें सबसे बड़ी बात है कि हमें same steps follow करने हैं. सेम स्टेप्स, ठीक है? तो एक बार स्टेप्स, पहला स्टेप आर निकालना है, दूसरा स्टेप अल्फा निकालना है, तीसरा स्टेप थीटा निकालना है, फोर्थ स्टेप में पोलर फॉर्म लिख देना, ठीक है? तो इट इज वेरी इजी टू फाइंड आउट द मॉडुलस. ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर का स्क्वायर रूट, देन टेन अल्फा इज इक्वल टू मॉडुलस ऑफ बी अपॉन ए, दैट इज माइनस वन अपॉन वन, दैट इज इक्वल टू वन. कब होता है टेन आपका वन? टेन थीटा वन कब होता है?
जब आपका एंगल 45 डिग्री हो तो दिस इज वन, तो ये आपका अल्फा आ गया 45 मींस पाई बाय 4, पाई बाय 4. अब आपको डिसाइड करना होता है कि z lies in which quadrant. अब जरा देख लेते हैं, आपका ये है x और ये है y, आयोटा के साथ जो भी है वो y है. तो x इज पॉजिटिव, ओके, x इज पॉजिटिव, y इज योर नेगेटिव, इट इज दिस. सो यू आर इन दिस क्वाड्रेंट, x पॉजिटिव, y नेगेटिव, यू आर इन फोर्थ क्वाड्रेंट. एंड इन फोर्थ क्वाड्रेंट यूर, पहले तो लिखिए z lies in fourth quadrant, क्योंकि आप कोई भी फॉर्मूला यूज कर रहे हैं आर्ग्यूमेंट का, वो किस क्वाड्रेंट में उसके अकॉर्डिंगली है. तो पहले डिसाइड कीजिए आप कि यस, यहाँ पर हमने डिफाइन किया इट लाइज इन फोर्थ क्वाड्रेंट, एंड इन फोर्थ क्वाड्रेंट थीटा इज इक्वल टू माइनस अल्फा, प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट इज इक्वल टू माइनस अल्फा, सो दैट इज इक्वल टू माइनस पाई बाय 4, क्योंकि अभी हमने निकाला अल्फा पाई बाय 4 है, तो दिस इज माइनस पाई बाय 4. सो नाउ योर आर इज रूट टू कॉस थीटा, पोलर फॉर्म ऑफ जेड. cos theta is minus pi by 4 plus iota sine pi by 4. Super easy solution, and all the solutions are very easy in this type. Hanji, now question number 4. It is minus 1 minus iota. No, it is fourth question. It's not minus 1 minus iota. It is minus 1 plus iota. It is minus 1 plus iota. Okay. So, a is minus 1, b is plus 1. So, square root of a square plus b square becomes minus 1 square plus 1 square. Again, it is 1 plus 1. This is root 2. Now, it is tan alpha. That is modulus of b upon a. B upon a. 1 upon minus 1. Again, it is 1. So, tan alpha is 1. Therefore, alpha will be pi by 4. Okay, tan alpha is 1. Therefore, alpha is pi by 4. अब आपको decide करना है z lies in which quadrant, क्योंकि वही आपका principal argument decide करेगा कि उसका formula क्या है. देखिए, x is negative. Okay, x is negative. Y is positive. Y is positive. So you are in the second quadrant. So z lies in second quadrant. In second quadrant, therefore, in second quadrant, principal argument is pi minus alpha. So pi minus alpha is pi by 4. So this is 3 pi by 4. So students, I think it might be clear to all of you that your alpha may be the same, but your principal argument differs, because it depends upon in which quadrant your complex number lies. So now put the value of r and theta, your complex number of, polar form of the complex number is obtained. It is done. Haji, this is your question number 6 of your exercise 5.2. Ab z diya minus 3. It is purely real because imaginary part you can see here. इट इज जीरो, इमेजिनरी पार्ट है ही नहीं, आयोटा है ही नहीं. अगर ऐसा होता है तो वैसे डायरेक्टली इसका वही वट एवर, अगर प्योरली रियल या प्योरली इमेजिनरी नंबर होता है आपके पास कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर, तो जो भी आपका ये होता है नंबर, उसका साइन छोड़ के डायरेक्ट एज इट इज मॉडुलस होता है. लेट अस सी हाउ. अब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ना, तो ए इज माइनस 3, बी इज 0. तो ये हो गया माइनस 3 का स्क्वायर प्लस 0 का स्क्वायर, दैट इज इक्वल टू 3, क्योंकि 9 आ जाएगा, 9 प्लस 3. सो दिस इज योर मॉडुलस. अच्छा, एक चीज मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, व्हेन आई एक्सप्लेन्ड यू द मॉडुलस के, मॉडुलस नहीं, प्रिंसिपल आर्गुमेंट, कि जब आपका, आप ये देखिए माइनस 3 है, ओके, एक्स इज माइनस 3 यहाँ पर है, और वाई 0, यानी कि योर जेड लाइज ऑन द नेगेटिव एक्स एक्सिस, जेड लाइज ऑन द नेगेटिव रियल एक्सिस. सो जेड लाइज, जेड lies on negative real axis. अगर ऐसा होता है तो मैंने बताया था, अगर इधर होता है तो आप जीरो लिखते हैं, थीटा को डायरेक्ट लिखते हैं, यानी इसमें आर्ग्यूमेंट डायरेक्ट लिखते हैं, इसमें हमें अल्फा निकालने की जरूरत नहीं. इधर होता है थीटा पाई बाय 2, और इधर होता है थीटा पाई, और इधर होता है आपका, अगर यहाँ पर होता आपका, तो ये होता थीटा इज इक्वल टू माइनस पाई बाय 2. तो आप तो यहाँ पर हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका थीटा है पाई, तो डायरेक्ट लिखेंगे, बिकॉज़ z lies on negative
रियल एक्स इज, देयरफॉर प्रिंसिपल आर्गुमेंट डायरेक्ट हो गया पाई, पुट कीजिए आप इसको, दिस इज 3 cos पाई प्लस आयोटा sin पाई, डायरेक्टली वी गॉट द आंसर। हां जी, योर क्वेश्चन नंबर 8, ये दिया खाली आयोटा, ओनली आयोटा। तो भाई जब ओनली आयोटा तो हम इसको अगर ऐसे लिखें तो 0 प्लस 1 आयोटा हो गया, इट इज प्योरली इमेजिनरी कॉम्प्लेक्स नंबर। क्यों? क्योंकि ये जो है इसमें रियल पार्ट इज 0, तो ए हो गया 0, बी हो गया 1, तो ये हो गया 0 स्क्वायर प्लस 1 स्क्वायर, दैट इज 1, तो मॉडुलस इज योर 1। अब आपका देखना है आपने कि कहां लाई करता है आपका, क्योंकि इसमें जब मैंने बताया था प्योरली रियल या प्योरली इमेजिनरी है तो एक्सिस पर लाई करता है, तो अब है 1 आयोटा, आयोटा पॉजिटिव यानी पॉजिटिव इमेजिनरी पार्ट है, पॉजिटिव इमेजिनरी पार्ट का मतलब यहां पर है आप, ठीक है ना, पॉजिटिव इमेजिनरी। अगर माइनस आयोटा होता, अगर माइनस आयोटा होता तो आप इधर होते, इमेजिनरी एक्सिस पर नेगेटिव में होते, अब पॉजिटिव इमेजिनरी है तो आप ऊपर यहां पर है, ठीक है। सो जेड लाइज ऑन पॉजिटिव इमेजिनरी एक्सिस, ठीक है। तो प्रिंसिपल आर्गुमेंट कितना हो गया यहां पर, कितना होता है पाई बाय 2, ये लिखा है ना मैंने, थीटा इज इक्वल टू पाई बाय 2, पाई बाय 2, और आर कितना है 1 cos पाई बाय 2 प्लस आयोटा sin पाई बाय 2, हो गया ये पोलर फॉर्म। अगर ये माइनस आयोटा होता, ये इधर होता, क्योंकि आपका इमेजिनरी पार्ट नेगेटिव हो जाता तो माइनस पाई बाय 2 होता, तो डायरेक्ट यहां पर माइनस पाई बाय 2, इधर भी माइनस पाई बाय 2, इधर भी माइनस पाई बाय 2। And the students now come to the next topic, that is the conjugate of the complex number. If z is the complex number a plus iota b and we change only the sign of its imaginary part, then it is known as the conjugate of the complex number. So, agar suppose kijiye you have z is equal to 2 plus 3 iota, then z conjugate, it is represented by z bar. Then it would be 2 minus 3 iota. सिर्फ आपको इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज करना है और किसी का साइन नहीं चेंज करना। अगर देखो, अगर आपके पास z है, सपोज करो z, ये z1 था, z2 है आपके पास, माइनस 2 माइनस प्लस 3 iota सपोज कीजिए, ठीक है। तो z2 का बार मीन z2 कॉन्जुगेट माइनस 2, सिर्फ इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज करना है, माइनस 2 माइनस 3 आयोटा हो जाएगा आपके पास, ठीक है। तो इट मींस इफ वी चेंज द साइन ऑफ ओनली इमेजिनरी पार्ट देन इट इज अ कॉन्जुगेट ऑफ द जेड, ठीक। अगर हम किसी भी, जैसे एक जेड है मेरे पास 2 माइनस 3 आयोटा, मैंने जेड बार किया तो ये हो गया इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज किया 2 प्लस 3 आयोटा। अब मैं दोबारा कॉन्जुगेट का कॉन्जुगेट ले रही हूँ, आई एम टेकिंग द कॉन्जुगेट सेकेंड टाइम, देन इट टर्न्स टू बी 2 माइनस 3 अगेन iota, because its conjugate when I will take, then the plus sign will turn up to the negative, so it would become 2 minus 3 iota, and it is same as z, so z double bar means double conjugate becomes z, so that's what I have written here, and z conjugate, if these two are added, if you add these two, then this will be cancelled, only 2 times of this 2 will be left. If suppose it is 5, it is 5. So 2 times this 5 would remain. So 2 times of this real part, because this is the real part. So 2 times of real part, because 5 plus 5, 10. So that's what I have written here. If you subtract these 2, then signs will be changed. This will be cancelled. This will be cancelled. Now minus 6 iota would come out. So that is 2 times minus 3 iota. So this is 2 into imaginary of z. 2 into imaginary of z आ गया आपके पास, if you subtract these two. And if z and z bar are same, suppose this is 5, then z bar will be, it means it is 0 iota, it is minus 0 iota. What does it mean? That is again 5. ठीक है? So अगर z और z bar same हो जाते हैं, it means it is purely real. Imaginary part वहाँ पर है ही नहीं है. ठीक है, अगर दो कॉम्प्लेक्स नंबर्स को आप ऐड करके उसका कॉन्जुगेट लेते हैं या उनका कॉन्जुगेट करके आप ऐड करते हैं, सपोज z इज 1 इज इक्वल टू 2 माइनस 3 आयोटा, z2 इज इक्वल टू 5 प्लस 4 आयोटा, तो अब आपने z1 प्लस z2 किया पहले, सपोज
that is 5 plus 2 7 4 minus 1 3 plus 1 iota. अब आप इसका कॉन्जुगेट लीजिए, ठीक है, तो कितना आया 7 माइनस 1 आयोटा, है ना. ये तो हो गया आपका लेफ्ट हैंड साइड. लेफ्ट हैंड साइड, राइट हैंड साइड क्या कह रहा है कि z1 का कॉन्जुगेट कीजिए, फिर z2 का कॉन्जुगेट कीजिए, फिर उनको ऐड कीजिए. z1 का कॉन्जुगेट 2 प्लस 3 आयोटा प्लस z2 का कॉन्जुगेट 5 माइनस 4 आयोटा. ओके, अब इनको दोनों को ऐड कीजिए, 2 प्लस 5 7, 3 माइनस 4 माइनस 1 आयोटा, इट इज सेम. तो z प्लस z2 ऐड, यानी z और z1 और z2 को ऐड करने के बाद whether you are taking the conjugate or you are taking conjugate first of all and then you are adding, in both the cases answer remains same and it is not same for addition, it remains same for subtraction also, it remains same for division also, it remains same for multiplication also. ठीक है, in all these cases it remains same. यानी आप पहले division करके फिर conjugate लेते हैं या conjugate लेने के बाद division करते हैं, सेम रहेगा. मल्टीप्लाई करने के बाद दो कॉम्प्लेक्स नंबर्स को फिर उनका डिवीजन लेते हैं या पहले डिवीजन लेके फिर मल्टीप्लाई करते हैं, इन दैट केस आल्सो द आंसर वुड रिमेन सेम. नाउ कमिंग टू द दिस प्रॉपर्टी, जेड इनटू जेड कॉन्जुगेट, जेड इज 2 प्लस माइनस 3 आयोटा, सो व्हाट इज जेड कॉन्जुगेट, दैट इज 2 प्लस 3 आयोटा. ओके, इफ आई टेक जेड इनटू जेड कॉन्जुगेट देन 2 माइनस 3 आयोटा, 2 प्लस 3 आयोटा, इट इज a माइनस बी, ए प्लस बी, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, है ना. सो इट इज 2 स्क्वायर इज 4 माइनस 3 स्क्वायर इज 9, आयोटा स्क्वायर मीन्स माइनस 1, सो इट इज 13 बिकॉज 4 माइनस माइनस इज प्लस 9, दैट इज 13. नाउ इफ आई टेक हियर, इट इज स्क्वायर ऑफ द z मॉडुलस, लेट अस सी व्हाट इज द z मॉडुलस. इफ दिस इज योर z, देन a इज योर 2, b इज योर माइनस 3, सो z मॉडुलस इज a square plus b square, so that is equal to 4 plus 9 and that is z modulus. If I take the square of this, then it would become z modulus square is equal to 13 and it is same. So z into z conjugate is equal to square of z modulus. So you can take the screenshot of all these properties of the conjugate of the complex numbers. This all these properties we will use while simplifying different type of questions. Okay students, for today it's enough. We will meet in our next lecture.